और टॉवल के लिए तो ये मतलब चेयर हमारी फिक्स हो गई है। मैं जितना कोशिश करती हूँ, बच्चे भी यहाँ पर रखते हैं और बड़ों की भी आदत होती जा रही है। जैसे वॉशरूम से निकला तो टॉवल यहाँ पर फैला के रख दिए। यहाँ पर रूम तो सारे अच्छे से हमारे साफ़ हो गए हैं और बाहर का भी मैंने सारा साफ़ सफाई कर दिया है। बच्चे सब के सब अपने कार्टून में लगे हैं। देखें घर में बिल्कुल शोर ही नहीं है, आवाज़ ही नहीं है। और किचन भी मेरा अच्छे से साफ़ हो गया, बर्तन सारे धुल चुके हैं। अभी मुझे चाय बनानी थी और साथ में 2-4 गिलास हैं जो कि रूम में, हर रूम में पानी का गिलास पड़ा होता है, बस वही वॉश करना है। और सबसे पहले मैं अपने लिए चाय रखती हूँ। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। और आपने देखा सुबह सुबह उठते ही मैंने घर की सारी साफ़ सफाइयाँ शुरू कर दी। वैसे तो ये मेरा डेली का काम है, लेकिन आज मैंने व्लॉग में स्टार्ट इसी से लिया क्योंकि आज फारूक भाई हमारे घर पे आने वाले हैं। तो मैंने सोचा पहले साफ़ सफाई ख़त्म कर लूँ, फिर खाना तो आहिस्ता आहिस्ता किचन में, ये काम तो फिर ख़त्म नहीं होता ना, किचन का करते रहो, ये बर्तन कभी वो बर्तन, कभी सालन, कभी चाय, तो ये बहुत चलता रहता है। तो मैंने कहा पहले साफ़ सफाई हो जाए, कभी भी भाई आ सकते हैं तो घर पहले नीट होना चाहिए। और आप सब सुनो, आप सब कैसे हो? मेरे हस्बैंड तो पहुंच गए हैं दुबई और वो अपना वहाँ पर एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पर मैं कहीं बाहर जा नहीं सकती, तो फ़िलहाल जितना टाइम हम घर पर हैं तो घर की ही मैं आपको रूटीन दिखाया करूँगी। और आप सब बताना एंजॉय कर रहे हो या बोर हो गए हो मेरे घर का ये सारा साफ़ सफाई देख देख के। फारूक भाई पता नहीं कब आते हैं, मेरा अभी चाय पीने का बहुत दिल कर रहा है। तो यहाँ पर हम सबकी चाय तैयार हो गई है। तो यहाँ पर ये है हम सबका नाश्ता, देखिए कितना प्यारा मैंने सजाया हुआ है। अचार खैर बच्चों को तो नहीं खाना होता, लेकिन मुझे अचार ना सुबह सुबह अच्छा लगता है पराठे के साथ। खैर ये सुबह का टाइम नहीं है, 12 बज रहे हैं। मेरे बच्चे, मेरे शहजादे सब कहाँ है? मैं यहाँ नीचे ही बैठ रही हूँ, आ जाओ। किसको करना है नाश्ता? आ जाओ जल्दी से, हैंड वॉश करके आओ। आ जाओ, मेरा बच्चा नाश्ता नहीं करना। हैंड वॉश कर लिए? आप रोटी क्यों नहीं खा रहे हो? रोटी नहीं खानी, बस केक ही खाना है। मम्मा इधर तो आपने एकदम परफेक्ट जगह पे कैमरा सेट किया है। वह देखो मौसम कितना अच्छा बन गया है। हाँ जी, हम खाना खाते हैं ना, इतना प्यारा मौसम बन गया है, क्या बताऊं। चलेंगे भाई वक्त पे? हाँ चलते हैं। गाड़ी खड़ी है, गाड़ी ड्राइव करेंगे? नहीं बस ठीक है। मेरा इतना दिल कर रहा है कि मेरे सामने बिल्कुल गाड़ी खड़ी है और चाबी भी मेरे हाथ में। चले? नहीं बस नहीं बस ठीक है। इतना प्यारा मौसम है, इतना दिल कर रहा है। वो रही सामने हमारी कार। हम अपनी कार को जाना खुद ही ड्राइव करके कहीं मैं ले चलूँ। आहिस्ता आहिस्ता तो मैं वैसे लेकर जा सकती हूँ, लेकिन क्या करूँ, अभी काले काले बादल आ गए, अभी बरसने वाले होंगे। हम कहीं चलते हैं गाड़ी लेकर। इतना प्यारा मौसम लग रहा है ना, इतनी ठंडी ठंडी हवा चली हुई है और बहुत प्यारा व्यू है। मतलब जो भी कराची में ना, सबको तो एक बहुत बड़ा एक सरप्राइज मिला होगा। इतना ज़्यादा प्यारा मौसम, इतना ठंडा, ठंडी ठंडी हवा चली ना, दिल के तो समंदर के किनारे पे जाके बैठ जाओ। हम तो खैर समंदर के किनारे पर ही हैं, घर पास है, समंदर भी पास है, लेकिन अब क्या करें, अकेले कैसे जाएं। और हमारी आयत जो है ना उसी टाइम की सो गई, इतनी देर से दिखी नहीं, नींद आई है मेरे बेबी को। अच्छा सो जाए। पीला शहजादा मौसम को एंजॉय करने आ गया जी, मेरी रानी एंजॉय करने आई है मौसम को। और दिल कर रहे हम भी परिंदों की तरह से उड़ सकते। बादल बीच में जोड़ रहे हैं, कैसे लग रहे हैं? हाँ
जी मम्मा क्या हुआ? वो देखिए मम्मा, वो जिसके ऊपर लाइट पड़ रही है। अभी तो मैं अपना पूरा किचन नीट करके गई थी, चाय वाले बर्तन रह गए। अभी आयत जैसे उठी है ना, अब आयत को भी चाय पराठा खाना है। हैप्पी एंड यू नो, क्लैप योर हैंड इफ यू हैप्पी एंड यू नो एंड यू रियली वांट टू शो। इफ यू हैप्पी एंड यू नो, क्लैप योर हैंड, क्लैप क्लैप। लेट्स गो हाइड एंड सीक। शरारती देखो, Where is mommy? What happened? तो आयत जैसे नींद से उठी है ना, आयत का बहुत दिल कर रहा था, तो इसके लिए देखिए मैंने छोटी सी रोटी बना दी है। आजो आजो मम्मा, मेरी जान यहाँ बैठो, ये इनको ना ठंडा कर। यस हाँ, लो आयत को मैंने छोटे छोटे इस तरीके से बाइट बना दिए। अब ये खुद ही शौक से खाएगी। तो साथ में तैयबा ने अपने लिए कुकम्बर कट कर लिए और ये मेरी शहजादी यहाँ पे बैठी हुई है, आराम से बैठ के खाओ। अभी पे लिखा हुआ है हैप्पी बर्थडे डियर आयत। ये आयत का है और वो आपका है। मुझे तो इसमें ड्रेस ही लग रहे हैं, आपका ड्रेस आया होगा तैयबा का, और बहुत ही प्यारा ड्रेस लग रहा है। खोल के दिखाओ। बहुत ही प्यारा सा टॉप है और इसके साथ देखो ये टाइट्स है ना, छोटा नहीं है, पूरा है, इसके साइज का है, बराबर है। अच्छा हाँ, साथ में ये भी लाए थे, तो मुस्तफ़ा को यही गिफ्ट है, आपको ये खाने का मिलेगा। कल बहुत ही प्यारी सी दो बच्चियाँ आई थी जो कि इनके गिफ्ट लेकर आई थी। एक ये है जो तैयबा ने अपना खोला है और एक ये आयत का है। बाकी इसके अलावा कुछ चीज़ थी, मेरे हस्बैंड की शर्ट्स भी लाई थी। आयत के तो इतने क्यूट क्यूट छोटे छोटे से होते हैं। हाँ, ये एक पजामा हो गया, ये इसके साथ की शर्ट हो गई, फुल स्लीव्स है ना, और एक ये हो गया इसके साथ का पजामा। थोड़ी थोड़ी मुझे लग रही हैं कि बड़ी हैं। तो तैयबा का ड्रेस मुझे बहुत पसंद आया और साथ में दो आयत के ड्रेस हैं। आयत की शर्ट मुझे थोड़ा थोड़ा से लग रहा है कि बड़ी है। पूरा दिन जो है ना इंतज़ार में निकल गया कि फ़ारूक भाई आ रहे हैं। घर की सारी साफ़ सफाई सब कुछ करके मैं बैठी हूँ। ऐसे मतलब अभी तो कुछ करने के लिए नहीं था, तो बच्चों के साथ ऐसे मस्तियाँ खेलती रही कि टाइम गुजर जाएगा। अभी भाई आती हैं, आज आए नहीं लगता है। वो कल रात को रवाना नहीं हुए, वरना मेरे हस्बैंड से तो बात हुई थी, वो कह रहे थे रवाना हो गए। मुझसे अभी तक उनका कोई रब्ता ही नहीं हुआ, मेरे पास नंबर ही नहीं है, उन्होंने अपनी सिम चेंज की हुई है। तो अब देखते हैं क्या होता है, आ जाती हैं यानी, वरना फिर से बाबर को कॉल करनी पड़ेगी। उनके लिए भी बहुत मसला होता है, सबको छोड़ के यहाँ पर आते हैं। आराम से ख्याल से मेरा बच्चा। आज बनाए घर में दाल चावल और तैयबा को ये बिरयानी खानी थी, मुस्तफ़ा को भी बिरयानी खानी थी। कल मैं लाई थी बाबर के घर से, तो ये वैसी की वैसी फ्रिज में पड़ी। साथ में मुस्तफ़ा मैंने अचार भी दी है। आप वाइट वाले चावल नहीं खा रहे? बिरयानी खानी है। यहाँ से मैं बता नहीं सकती, आज मैंने पूरा दिन अपना बैल्कनी में गुजारा। ऐसी ठंडी ठंडी हवा है, हवा के साथ हल्की हल्की बारिश भी है। बहुत प्यारा मौसम बना हुआ, एक सुकून वाला मौसम बना। ज्यादा मुस्तफ़ा ने दाल चावल तो खाया नहीं, बिरयानी ये दोनों ने मिलकर खा लिए। तो अभी ये लेकर आया कि मम्मा मुझे ये निकाल दें, ये जेली नहीं है। क्या ये जेली है मम्मा? जेली है ना, खाओ। फ्रूट्स में से मुस्तफ़ा को अनार बहुत पसंद है, बहुत शौक से खाता है, ये भी और इसके पापा को भी, दोनों को बहुत पसंद है। आज इंतज़ार करते करते देखे रात हो गई है और इतनी तेज़ बारिश भी हुई है यहाँ कि आज हमारे घर पर कोई नहीं आया। रास्ता देखते देखते कि कोई मेरे भाई आएंगे, कोई भांजे आएंगे, तो आज तो कोई भी नहीं आया। खैर अभी इतना तेज़ बारिश हुई है, अभी फिर भी थोड़ा सा हल्की हो गई है, तो आज तो कोई भी नहीं आया। वहाँ पर लाइट है ना, यहाँ पर पता चल रहा है कि बारिश कितना तेज़ हो रही है। फिर शाम को बाबर का भी फ़ोन आया था कि वो आ जाएंगे, फिर मैं उनका वेट करती रही, वो भी नहीं आए बारिश की वजह से। तो फिर मैंने ये दिमाग बनाया, फिर मैंने ये सोचा कि अब हमें ख़ुद को हिम्मत करना है, ख़ुद को स्ट्रांग बनना है। और मुस्तफ़ा मेरा माशाल्लाह से अभी बड़ा है, मेरा बेटा बड़ा है, मेरे बच्चे भी बड़े हो रहे हैं। तो मैं इनका, मेरे हस्बैंड का तो अभी ये काम है, मतलब वो कभी वहाँ पर अभी जैसे चले गए हैं, फिर वहाँ से आएंगे, फिर वो अपनी दूसरी वाइफ के पास चले जाएंगे। तो मैं हमेशा किस किस को बोलती रहूँगी, आ जाओ मेरे घर पे ठहरो, आ जाओ मेरे घर पे ठहरो। तो ये डर खुद को ही ख़त्म करना है और ख़ुद को ही हमेशा के लिए स्ट्रांग रखना है, स्ट्रांग बनना है, अपने बच्चों के लिए माँ भी बनना है, बाप भी बनना है, और हंसी खुशी हर दिन को एंजॉय करके गुजारना है। और शुक्र करना है कि आज का दिन अल्हम्दुलिल्लाह खैर खैरियत से गुजर गए। अल्हम्दुलिल्लाह सब ने
सही से खाना खाए, बच्चों की तबीयत ठीक है, हम सब ठीक हैं, तो अल्लाह का शुक्र अदा करके वो दिन हमने गुजारना है। मम्मा की रानी है। Mommy, I want to big monster. हाँ, Monster. क्या बोल रही है यार? Big monster. Where, Monster. where is monster? Here. Here I am. Here I am. और अभी आप सोच रहे होंगे कि मैं कब से दुपट्टे में आज क्यों व्लॉग बना रही हूँ। तो मतलब मुझे अच्छा लग रहा था, मैंने पहना वाइट दुपट्टा, पहनते हुए मुझे अच्छा लग रहा था, तो मैंने सोचा कि आज दुपट्टे को भी अभी आहिस्ता आहिस्ता कंटिन्यू करूँगी पहनने का, क्योंकि मैं अल्लाह पाक से इस चीज़ के लिए दुआ ही कर सकती हूँ, हिदायत मांग सकती हूँ कि अल्लाह पाक मुझे इस चीज़ की हिदायत दे कि मैं आहिस्ता आहिस्ता दुपट्टे को पहनने का आदी बनाऊँ, क्योंकि ये अल्लाह पाक की तरफ से जब हुक्म आता है तभी इंसान इन चीज़ों पर आता है। कुछ हमारी भी दुआएं होती हैं, कुछ अल्लाह पाक की तरफ से भी हुक्म आता है, क्योंकि हम ज़बरदस्ती एक दिखावा किसी को नहीं कर सकते बना कर के ये देखिए हमने हिजाब कर लिया, हमने ये कर लिया, हमने वो कर लिया। आपको आपके अल्लाह के सामने अच्छा बनाना है, ना कि लोगों के सामने। तो बस अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। सितारा का जो आसमान है, जो मैंने दूसरा चैनल बनाया था, कितना अरसा हो गया उसको मैंने बनाया और अभी तक उस पर मैंने कुछ भी अपलोड नहीं किया। और इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि अभी जैसे बच्चों को सुला के रात को कोई ना कोई वीडियो बनाऊँगी और उस पर पहली वीडियो अपनी शेयर करूँगी और आपको बताऊँगी। इस चैनल पर भी कम्युनिटी लगाऊँगी और आप सबको बताऊँगी कि वहाँ पे मैंने व्लॉग अपलोड किया या वीडियो कुछ भी। देखो कि क्या अभी बनाती हूँ, सोचूंगी बच्चों को सुलाने के बाद। और इंशाल्लाह कल एक नया व्लॉग के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा, बाय बाय। अभी हम व्लॉग लगा के बस सोने वाले थे, हमने कहा आज कोई नहीं आता बस। नहीं भाई, ये कैसे हो सकता है कि और यहाँ पर जैसे मैं व्लॉग एंड करके बैठी कि मुझे लगा आज कोई नहीं आने वाला, ऐसे इनकी एंट्री हुई कि रिकंटेंट करने की। हाँ, दोबारा से ये आ गए हैं, जैसे पाकिस्तान बारिश का इंतजार कर रहे थे। सेल्फी कैसे ली थी? वाह बहुत अच्छे। तो बारिश का इंतजार कर रहे थे, बारिश हुई इधर भी हुई है, आप हाँ। इधर बैठो, उधर बहुत हुई थी। उस साइड पे ज्यादा हुई है, यहाँ पे भी वैसे। यहाँ पर ये रही इनकी फैमिली। सो गया आपका बेबी गाँव में? ये रास्ते में हम लोग आ रहे थे ना, अब उस टाइम जब हल्के के रुक रही थी हाँ। बारिश, तो धुंध हो रही थी अच्छे से। सुबह भी यहाँ पर धुंध होती, जब मैं सुबह सुबह आज तो उठती हूँ ना। बहुत मजे का। आज तो हम लोग वो क्या करते, वो छत पे जाके आग लगाते थोड़ा सा। हाँ, आग लगाते कहाँ लगाते, बारिश में। यहाँ पे तो आ जाते DHA वाले के भाई क्या हो गया, आग लगी। हाँ, यहाँ पर नहीं लगाने।